हेलो एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं आलोक प्लम्बर, जो कि आप यहाँ पे 3 पाइप छूटे हुए हैं जो कि आप देख सकते हो। और ये हमारा है 4 इंची वाला पाइप, ये हमारा 5 इंची पाइप और ये है 3 इंची पाइप। और मैं आपको इन तीनों पाइपों का महत्व बताने जा रहा हूँ, जो कि आप भी जानते होंगे या नहीं भी जानते होंगे, लेकिन मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जो कि आप देख सकते हो, ये हमारा 4 इंची वाला ओवरफ्लो का पाइप है, जो कि हमारा टैंक भर जाएगा तो इसमें पानी बाहर निकलने लगेगा तो मालूम चल जाएगा हमारा टैंक भर चुका है। ये दूसरा, ये हमारा 5 इंची पाइप, ये हमारा 5 इंची पाइप है। जैसे कि हमारा टैंक भर चुका है तो इससे ओवरफ्लो से पता चल जाएगा। इससे हम अपनी सफाई करवा सकते हैं, यानी कि अंदर का टैंक के ढक्कन नहीं खोल सकते हैं। और जैसे अंदर की बदबू भी नहीं आएगी, हम बाहर ही से इस ढक्कन को खोल के और आराम से अपनी सफाई करवा सकते हैं। और ये हमारे बाथरूम का पानी का पाइप है, जो कि आप देख सकते हो मकान का।